अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट मिजाज सुमरो और आप हमारा यूट्यूब का चैनल टेक्निकल सुमरो देख रहे हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने नाम की जो है ना रिंगटोन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल है, आपने सिर्फ मुझे फॉलो करना है। तो वीडियो आपने शुरू से लेकर लास्ट तक सारी देखनी है। तो मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने नाम की जो ना रिंगटोन है वो कैसे क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है, तो आपने फॉलो करना है जस्ट मुझे। तो आपने क्लिक करना है गूगल पे, आपने कोई ब्राउज़र पे ओपन करके यहाँ पे गूगल ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैं गूगल ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सर्च बार में हमने टाइप करना है, जो भी आप टाइप करेंगे वैसी आएगी। यहाँ से लिखते हैं प्लीज पिकअप द फोन, नहीं पीछे अपना नाम लिख देते हैं, मुजाहिद प्लीज पिकअप दी फोन। आपको यहाँ पे ऊपर आ गया है, यहाँ पे नजर आ रहा होगा मुजाहिद प्लीज पिकअप दी फोन रिंगटोन। आपने इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो सिंपली आपने यहाँ पे पहले वाले आइकन पे भी क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक किया तो आपने सिंपली इसे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ये आइकन नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पे ओ प्ले करके सुनने का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो मैं सुन, ये देखो मुजाहिद प्लीज पिक अप द फोन। देखो मेरा नाम लेकर जो है ना ट्यून चल रही है, ठीक है। तो हम इसमें चेंजिंग भी कर सकते हैं, यानी कि बैकग्राउंड साउंड में, ठीक है। इस पे क्लिक करके इसे हम स्टॉप कर देते हैं तो नीचे की जाने आते हैं, ठीक है। यहाँ जैसा कि ये नज़र आ रहा होगा मुजाहिदुल्लाह खान, मुजाहिद माधुरी टेलीफोन, यहाँ पे आपको नज़र है मुजाहिद डैड का फ़ोन है, यानी कि हमारे अब्बू का फ़ोन आ जाता है। वैसे भी एक बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे आपको कुछ और ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। यहाँ देखो, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है सिलेक्ट अ बैकग्राउंड म्यूजिक फॉर योर रिंगटोन, ठीक है। इस पे आपने क्लिक कर देना है, आईफोन रिंगटोन, इस पे आपने क्लिक करना है। तो ये आपसे पूछेगा कि हमने बैकग्राउंड में कौन सा म्यूजिक चलाना है। तो यहाँ पे मैं रोमांटिक पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। रोमांटिक पे क्लिक करके ओपन कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद अगर हम अपना नाम में चेंजिंग भी लाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके हमें ऑप्शन दिया गया है, तो मैं नाम पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मुजाहिद के आगे सोमरो भी लगा देता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने सोमरो लगा दिया। तो ऊपर की जानिब हम इसे करेंगे तो यहाँ पे क्रिएट आ रिंगटोन पे क्लिक कर देंगे हम, ठीक है। हमने सिलेक्ट अपना कर दिया है, यहाँ पे क्रिएट आ रिंगटोन पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो है ना इसी नाम की और साउंड चेंजिंग की जो है ना एक रिंगटोन और आ जाएगी, ठीक है। ये देखो, ये हमारे पास जो है ना लोडिंग में आ रही है, ये वाली है। ये हमने प्ले के बटन पे क्लिक करना है और अपनी जो है ना रिंगटोन को प्ले कर देना है। तो मैं प्ले पे क्लिक कर देता हूँ, अभी शुरू हो जाएगी, ये शुरू होगी, देखो मुजाहिद सुमरो प्लीज पिक अप द कॉल। देखो, ठीक है। मुजाहिद सुमरो प्लीज पिक अप द कॉल। तो ये आप यहाँ पे जो है ना कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, नीचे से आके आपने यहाँ पे कोई भी आपने सिलेक्ट कर लेना है, म्यूजिक वगैरह कुछ भी, ठीक है। तो उसके बाद आपने यहाँ से फिर डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से आपने क्लिक करना है इसे यहाँ पे। तो यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको दो ऑप्शन नज़र आ गए हैं। मैंने डाउनलोड पे क्लिक किया है और यहाँ पे मैंने डाउनलोड कर लिया, ठीक है। ये देखो, ये डाउनलोड हो रही है, ठीक है। ऊपर आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे ये डाउनलोड हो रही है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर यार पसंद आई है तो वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब का, उसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं एक नई वीडियो में।